ये है HP का लैपटॉप जो मुझे फ्लिपकार्ट से आज 9/11/2020 को सुबह 11 बजे डिलीवर हुआ है। इसे मैं वीडियो रिकॉर्डिंग करके खोल रहा हूँ। खोलो तो इंदु। सानू को दिखा दो, इसके बाद खोलूंगा मैं। सानू को दिखा दो। सानू, ए सानू। खोलो शीशा का देखना है ना। इस पर आपका खोलो ना, इस पर